तो अभी ये ना हल्का सा दूध डाल दिया इसमें और ये खाने लगे। आ जाओ खा लो। अरे खाने दो, खाने दो। हाँ खाने दो, खाने दो। ये तो इसको आराम पड़ गया है पहले से, चोट लगी थी ना इसके, अब आराम पड़ गया है इसको। खा रहे हैं धीरे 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 खा रहे हैं ये।